हेलो गाइस, स्वागत है आप सब लोगों का हमारे इस यूट्यूब न्यू चैनल में। तो गाइस आज हम करने वाले हैं एक कबाड़ी पंखे को ठीक। तो गाइस बने रहिए हमारे वीडियो में, चलते हैं वीडियो की ओर। देखो तो गाइस ये है पंखा और इस पंखे को हम चमकाने वाले हैं। कबाड़ी पंखे को तो देखो दोस्तों, हमने गाइस इस पंखे को एकदम चमका के रेडी कर दिया गाइस। देखो कैसा जीरो से हीरो बन गया है गाइस। और देखो चालू भी हो गया गाइस फाइनली। ये पहले से ही चालू था मगर हमने एकदम तैयार किया है साफ करके। थैंक यू गाइस। आशा करता हूँ कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना गाइस। और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए गाइस।